आज किचन में क्या ये कुछ नया बन रहा है क्या? आज कुछ नया बन रहा है। क्या बन रहा है? मीठा मीठा। तो एक मिठाई बनाऊंगी। मीठा मीठा? हाँ। अरे अब होली आने वाली है, गुजिया बन रही होगी लग रहा है। हाँ। तो नमस्कार फ्रेंड्स, सुषमा सक्सेना किचन चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी गुजिया। गुजिया एक स्पेशल बनाऊंगी जो घटपुरी की गुजिया है। बदायूं की साइड जाते हैं तो घटपुरी स्टेशन पड़ता है, वहाँ पे घटपुरी की गुजिया मिलती हैं। हाँ हाँ, वो बहुत अच्छी लगती है वो तो गुजिया। बहुत ही टेस्टी लगती हैं और बहुत जल्दी बन जाती हैं। अरे हमने बचपन में बहुत खाई है वो गुजिया। हाँ, जब वहाँ पे लोग जाते हैं इधर की तरफ बरेली से तो जरूर खाते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती हैं, बड़ी जल्दी बन जाती हैं, झटपट बनने वाली रेसिपी है। अच्छा अच्छा। तो मैं ऐसी रेसिपी बनाई हूँ। तो आज आप पब्लिक को भी वही खिलाने वाली हो? हाँ, हाँ, यही बात है। तो इसके लिए मैंने सामान लिया है। इसमें सबसे ज्यादा विशेष जरूरी है खोया। तो भाई बहनों देखो, आप खोया क्या किया जाएगा इसका, और इसको खोए को भूना जाएगा शायद। होली के टाइम में भूनेंगे भी। होली के टाइम में खोआ और सारे हमारे ड्राई फ्रूट्स वगैरह तो घर में होते ही हैं। हाँ। क्योंकि हम नए नए पकवान बनाते हैं, इसलिए तो इसके लिए मैंने खोया ले लिया है और बूरा इसमें मिलाएंगे। गोला घिस कर रख लिया कद्दूकस से। खरबूजे की मींग ऑप्शनल है, डालना चाहे हम तो डाल लें और नहीं डालना चाहे तो कोई बात नहीं। और सफेद इलायची। अच्छा, गोले को तो उस पर कोटेड किया जाता था, उसमें गुजिया में बड़े अच्छा लगता था वो। कोटेड करेंगे, हाँ मिलाएंगे। हाँ हाँ। और सफेद इलायची मैंने पीस के रख ली है। वाह। इसके लिए मैंने ये सांचा ले लिया है गुजिया बनाने के लिए। इसमें हम गुजिया बनाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम रेसिपी बनाना। इसके लिए हम खोया हमने इकट्ठा ले लिया है, लेकिन थोड़े गुजिया की बनाएंगे जब इतनी जल्दी बन जाती है तो हम इतने खोए की इकट्ठी क्यों बना के रखें। इसलिए हम थोड़ा सा खोया निकाल के रख देंगे और थोड़े खोए की हम गुजिया बनाएंगे। और थोड़ा सा खोया हम मिला लेते हैं। थोड़े खोए में भी 6, 7, 8 बन जाएंगे, वैसे साइज के हिसाब से जैसी साइज की बनाएंगे हम। तो हमने थोड़ा सा खोया निकाल के रख दिया, वो हमने बचा के रख दिया। जब हमारा मन होगा फिर हम बना लेंगे। और इस खोए को हम गैस जलाकर हल्की आंच पे भून लेंगे। और थोड़ा ही भूनना है खोया, एकदम ज्यादा नहीं भूनना है, क्योंकि ज्यादा भून जाएगा तो इसकी गुजिया नहीं बन पाएंगी। और भारी तले की मुझे कढ़ाई लेनी है, जिससे कि खोया नीचे से लगे नहीं। और धीमी धीमी आंच से हम भूनेंगे। जब ये भुन जाएगा फिर इसकी गुजिया बनाएंगे। तो भुनने के बाद में 5 मिनट को इसको ठंडा होने देंगे। एकदम ठंडा ना हो, थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना हो, जैसे कि हम बूरा इसमें मिक्स करेंगे तो एकदम गीला ना हो जाए। अगर हम गर्म खोए में बूरा मिलाएंगे तो वो गीला हो जाएगा, फिर उसकी गुजिया नहीं बन पाएंगी। तो ये खोया हम भूनते हैं। हाँ, अगर ज्यादा भून लेंगे तो इसकी ज्यादा भूनने से वो खोया जो है बिखरने लगता है, बिखरने लगेंगे, डेली डेली बनने लगेंगी। फिर हम गुजिया बनाएंगे तो गुजिया नहीं बनेगी। इससे तो आटे वाली गुजिया फिर तो वो मैदा वाली बनेगी ना। पर मैदा वाले के लिए तो ये केवल खोए की होती है। इस गुजिया को हम व्रत में भी खा सकते हैं। अगर हमारा 9 दुर्गे का व्रत है या शिव तेरस का व्रत है, कोई भी व्रत है तो उस व्रत में भी हम खा सकते हैं। इसलिए हम ये गुजिया, जैसे कल हमारा व्रत है तो हम 1 दिन पहले बना के रख सकते हैं। इन गुजियों को हम 2-4 दिन रख के भी खा सकते हैं। इसलिए खोए की बनाएंगे और व्रत में भी खा सकते हैं। और बड़ी ही जल्दी बन जाती है, बड़ी टेस्टी लगती है। इसमें इलायची सफेद इसीलिए डालेंगे, इलायची का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। बहुत अच्छा लगता है। सब तैयार करके रख लिया है, जिससे कि बहुत जल्दी बन जाएंगी। ये खोया हम बस खोया हो गया होगा मेरे ख्याल से। खोया भुनने लगा। हाँ, अब इसको हम 5 मिनट को ठंडा होने देते। 5 मिनट क्या 2 मिनट को ठंडा होने देंगे बस। और इस थाली में हम फिर लौट लेंगे, इसमें पलट लेंगे तो आराम से बन जाएगा। वैसे हम इस कढ़ाई में ही बना सकते हैं, लेकिन कढ़ाई बहुत बड़ी है इसलिए हम कढ़ाई में नहीं बनाएंगे। वरना तो खोए की कढ़ाई, इसी में हमने खोया बनाया, घर का ही खोया है, इसी में खोया बना लिया और इसी में ही भून लिया। तो मोटे तले की अगर कढ़ाई लेंगे तो उसमें खोया लगेगा नहीं। तो खोया भूनने लगा, ये इस तरह का होना चाहिए। इसमें बूरा कितना मिलाया जाता है? बूरा अपने टेस्ट के अनुसार है। वैसे मैंने लगभग आधी कटोरी से कुछ कम बूरा ले लिया। ये छोटी कटोरी है। मैंने सामान सब ज्यादा ले लिया, जैसे गोला है, गोला भी घिस के ज्यादा ले लिया, खोया भी ज्यादा ले लिया। सारा सामान
मैंने ज्यादा ले लिया, जितना जितना हम डालेंगे अपने टेस्ट के अनुसार डाल लेंगे और बाकी हम रख लेंगे। तो ये खोया भुन गया। अब इसको 2 मिनट को हम ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, खोया भुनने लगा, भुन गया। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाना चाहिए, बस एकदम ज्यादा हमें नहीं भुनना है जिससे कि अलग अलग हो जाए बिल्कुल। अब इसको हम इस कढ़ाई में से थाली में लौट लेते हैं और ठंडा होने देते हैं। गैस को हम बंद कर देंगे। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इस खोए को मैंने इस तसली में पहुंच दिया, पलट के रख दिया इसमें, और इसको अब हम ठंडा होने रखना है, फैला देते हैं और ठंडा होने दिए। सही है। तो फिर इसमें हम इलायची और जीरा सब मिक्स करेंगे जब ठंडा हो जाएगा तब तक के लिए हम ठंडा होने देते हैं। खोया ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम सफेद इलायची पाउडर जो हमने पीस के रख लिया था, और बूरा अपने टेस्ट के अनुसार। कुछ लोग मीठा ज्यादा खाते हैं तो ज्यादा मिला सकते हैं, कुछ कम खाते हैं कम मिला सकते हैं। मीठा वैसे वैसे बूरा ज्यादा नहीं डालना चाहिए, नहीं तो फिर खोए का मजा खत्म हो जाता है। मैंने हल्का ही डाला है बूरा, जरा सा और डालती हूँ, बस ज्यादा नहीं डालूंगी, काफी है इतना। देखिए बूरा मिल गया, ये बूरा और सफेद इलायची मिल गई मिक्स इसमें। हो चुकी है। कितना बढ़िया इसका कलर आ गया खोया भूनने से, और इलायची की और खोए की खूब अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसको इस भुजिया के सांचे में खोए को भर के, इतने खोए में 5-6 भुजिया तो बनी जाएंगी खूब आराम से। हाँ। वैसे साइज हम छोटा रखें तो और ज्यादा भी बन जाएंगी, लेकिन 5-6 भुजिया तो बनी जाएंगी। इसको हम इस तरह से सांचे में रखेंगे भर के, और ये इस तरह से निकल आएगी हमारे हाथ में, इस तरह से। तो पहले हम इसको भुजिया को इस तरह से इसमें सांचे में भरते हैं, बंद कर देंगे और इसको बंद कर देते हैं। ये अब इसको हमने बंद कर दिया, और इसमें फिर हम प्लेट में निकालेंगे। अब हम इस प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से। ये इस तरह से भुजिया बनेगी। अब ठीक से खोया मिक्स नहीं हुआ, अभी थोड़ा और मिक्स होगा, थोड़ा मिक्स कम हुआ है, तो फिर ये बिखरेगी नहीं। और इसको खूब अच्छे से मल के और फिर इसमें लगाएंगे हम सांचे में, जैसे लड्डू से बनने लगे इस तरह से। और हाथ में भी हम इस तरह से लड्डू सा जैसे बनाएंगे, जिससे कि खूब अच्छे से मिक्स हो जाए, बिखरे नहीं खोया। हाँ। इसीलिए हमने बहुत ज्यादा नहीं भुना है। ठीक, इस तरह से इसमें भर दिया, और इसको ऐसे आसानी से निकल आएगी, आसानी से निकल जाएगी। अब इसको कस के ऐसे दोनों मिला के, जैसे हम बनाते भुजिया, ऐसे हमने ये भुजिया बनाई, और फिर हमने इसमें से ऐसे निकाल दी। इसी तरह से हम सारी भुजिया बनाएंगे। अब ये हमने बड़ी बनाई है, अब हम छोटी भी बना सकते हैं इसमें। हाँ हाँ, इस तरह से इसमें रख दिया, तो पूरे सांचे में भर देंगे इस तरह से। घटपुरी की गुजिया में एक अलग ही महक आती है, उसी तरह से इसमें आएगी। इसमें गोला, अब इसमें हम इसी तरह से गुजिया बनाएंगे, और इसका इसमें गोले का एक ऊपर से वो लगाएंगे कोट, तब ये गार्निश होंगी, हम गार्निश करेंगे। ये बन गई। ये बन गई, ये बन गई। इतने खूब एक और बन जाएगी, 4 तो भुजिया, 5 भुजिया बन जाएंगी खूब आराम से। अभी हमने कढ़ाई में भी खोया छोड़ दिया था, वो कटोरी में थोड़ा सा, तो इस तरह से अब ये लेंगे हम, और सारा
उसमें हाथ में ले लेंगे, जिससे कि जितना भी खोया है हमारा वो सब फिनिश हो जाएगा। अब इतनी जल्दी बनती है और इतनी अच्छी बनती है कि व्रत में कोई देर नहीं लगेगी हमें गुजिया बनाने में। ये इसको पूरी लंबाई में सांचे में फैलानी है, जिससे कि इसमें गुजिया की शेप आ जाए इस तरह से। इसको कस के कर देंगे, दबा देंगे सांचे में, तो इसकी डिजाइन भी आ जाती है उसमें गुजिया में। अगर और ज्यादा बनाएंगे तो ये किनारे की भी डिजाइन आ जाएगी। इसको एक तरफ रख देते हैं और इसमें हम गोले का कोट करेंगे, चिपका देते हैं। कभी भी देखें आप घटपुरी पे जब स्टेशन पे गाड़ी रुकती है तो सभी लोग जरूर खाते हैं, क्योंकि वहां की मशहूर गुजिया होती हैं। ये बन गई, ये बनी, ये गुजिया बनकर तैयार, मशहूर गुजिया बनकर तैयार हो गई। तो आप एक बार बनाकर जरूर ट्राई करें। यदि आपको अच्छी लगे और आप खा के भी देखें तो आप बताएं कि ये टेस्ट में कैसी लगी, घटपुरी का टेस्ट आया गुजिया में या नहीं। तो आया हो तो आप जरूर ही मुझे बताएं, कमेंट भी करें और लाइक शेयर जरूर करें अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में। मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।